الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين وخاتم النبيين محمد وعلى آله وصحبه ومن تبعهم بإحسان ودعا بدعوتهم إلى يوم الدين أما بعد فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم قال الله تبارك وتعالى يا أيها الناس إن وعد الله حق فلا تغرنكم الحياة الدنيا ولا يغرنكم بالله الغرور وقال تعالى وابتغ فيما آتاك الله الدار الآخرة ولا تنس نصيبك من الدنيا وأحسن كما أحسن الله إليك ولا تبغ الفساد في الأرض وقال النبي صلى الله عليه وسلم حب الدنيا رأس كل خطيئة وائے ناکامی متائے کارواں جاتا رہا وائے ناکامی متائے کارواں جاتا رہا کارواں کے دل سے احساس زیاں جاتا رہا میرے محترم بزرگو عزیز دوستو دینی اسلامی بھائیو اللہ رب العالمین نے یہ دنیا اپنی مرضی سے بنائی اور اللہ رب العالمین نے اس میں ایک سلسلہ شروع فرمایا کہ کوئی آ رہا ہے اور کوئی جا رہا ہے نہ کوئی اپنی مرضی سے آیا ہے اور نہ کوئی اپنی مرضی سے جائے گا اور یہ دنیا اللہ کی مرضی سے چل رہی ہے اپنی مرضی سے نہیں چل رہی اور یہ دنیا اللہ کی مرضی سے ختم ہو جائے گی یہ عظیم کائنات اللہ رب العالمین نے یوں ہی بیکار نہیں بنا دی اور اس کائنات کو اس انسان کی چاکری کے لیے یوں ہی نہیں لگا دیا انسان کہنے تو بہت مختصر زندگی لے کے آیا لیکن بعض انسان ایسے ہوتے ہیں کہ ایسے ایسے کام کر جاتے ہیں جو جماعتیں کرتی ہیں ابھی گزشتہ دنوں حضرت سید رضی الدین صاحب رحمۃ اللہ علیہ کے ایک چہیتے خلیفہ بھائی واسم منظور صاحب انتقال فرما گئے اور ان کا جنازہ قابل رشک جنازہ تھا کہ لگتا تھا ایک سیلاب امڈ رہا ہے اور وہ خاموشی سے لوگوں کے دلوں پر حکمرانی کر کے چلے گئے ہر شخص اس فکر میں تھا کہ جنازے میں کسی طرح شرکت کر لیں کیونکہ بعض جنازے ایسے ہوتے ہیں کہ اس میں شرکت کرنے والے کی بخشش ہو جاتی ہے یہی وجہ ہے کہ بہت سے اکابرین سے ایسی باتیں منقول ہیں کہ وہ اپنے متعلقین کو نصیحت کیا کرتے تھے کہ فلاں بزرگ جو علیل ہیں اگر ان کا انتقال ہو جائے تو جنازے کے بارے میں مجھے ضرور آگاہ کرنا گو کے چلنے پھرنے سے بھی قاصر ہوتے تھے یہ کیا تھا یہ تھا کہ انہوں نے اپنی مرضی کو اللہ کے احکامات کی مرضی کے تابع کر دیا تھا جب اللہ کی مرضی کے تابع ہو گئے تو نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کا فرمان ان الدنیا خلقت لکم وانکم خلقتم للآخرہ کہ دنیا تو تمہاری چاکری کے لیے بنائی گئی ہے اور تمہیں آخرت کے لیے تیار کیا گیا ہے
تو اللہ رب العالمین نے ہم کو بے مقصد نہیں پیدا کیا. جب تک ہم اس مقصد میں لگے رہیں گے تو اللہ رب العالمین کی مدد نصرت ان سر کی دو آنکھوں سے نظر آتی رہے گی, اور جب ہم اس مقصد سے غافل ہو جائیں گے اور اپنی نفسانی خواہشات کی پیروی میں لگ جائیں گے تو پھر ہر چیز تتر بتر ہو جائے گی. اللہ رب العالمین ارشاد فرماتے ہیں کہ یا ایھا الناس ان وعد اللہ حق, اے انسانوں چاہے گورے ہو یا کالے ہو, چاہے سانولے ہو یا گندمی ہو, چاہے امیر ہو یا غریب ہو, چاہے مسلمان ہو یا کافر ہو, چاہے یہودی ہو یا نصرانی ہو, چاہے مجوسی ہو یا ہندو ہو, کسی بھی ذات پات سے, کسی بھی دھرم کے ماننے والے ہو, تم سب کو یہ خطاب کر کے کہا جا رہا ہے کہ ان وعد اللہ حق, کہ بے شک اللہ کا وعدہ سچا ہے. اور اس کا تم مشاہدہ کرتے چلے آ رہے ہو کہ لوگوں نے اللہ کا انکار کیا, رسولوں کا انکار کیا, اللہ کی نشانیوں کا انکار کیا, لیکن موت ایسی اٹل حقیقت ہے کہ اس کا کوئی انکار نہیں کر سکا. اور پھر اس کے بعد موت کے بعد جو ایک زندگی ہے, جس زندگی کے آج سائنس نے بھی بعض ایسی چیزوں کو ثابت کرنا شروع کر دیا ہے کہ اس موت کے بعد بھی کوئی زندگی کے اثرات نظر آتے ہیں, لیکن محمد نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے برزخ کے احوال, قبر کے احوال, اور پھر پل صراط کے احوال, پھر حشر نشر کے احوال, پھر جنت میں داخل ہونے, جہنم میں پھینکے جانے کے احوال سب واضح طور پہ بیان کر دیے. 1400 سال بعد سر پھوڑ کر وہ بات مان رہے ہیں, تو 1400 سال پہلے مان لیتے تو کیا ہی اچھا ہوتا. تو اللہ کا وعدہ سچا ہے کہ مرنا ہے, موت کے بعد مختلف احوال سے گزرنا ہے, اپنے اعمال کا جواب دینا ہے. اللہ رب العالمین نے قرآن میں صراحتاً فرما دیا کہ الا من تولى وكفر فيعذبه الله العذاب الاكبر ثم ان الينا ايابهم ثم ان علينا حسابهم, کہ ہمارے پاس لوٹ کے آنا ہے اور ہم حساب بھی لیں گے, ایک ایک عمل کا حساب لیں گے. اور پھر اللہ رب العالمین نے اس انسان کو چاہے کسی بھی طبقے سے بھی, کسی بھی قوم سے, کسی بھی دھرم سے, کسی بھی مسلک سے تعلق رکھتا ہو, اس سے کہا کہ تمہارے دو دشمن ہیں, ان دو دشمنوں سے غفلت میں مت پڑنا. ایک دشمن فلا تغرنکم الحیات الدنیا, یہ دنیا کی جو رعنائیاں ہیں اس کے چکر میں الجھ کر اپنے پروردگار سے, اپنی آخرت سے غافل نہ ہو جانا. ولا یغرنکم باللہ الغرور, اور ایک مکار ہے جو عربی جانتے ہیں, فعول کے وزن کی حقیقت سمجھتے ہیں کہ اس کے اندر انتہائی درجے کا مبالغہ ہے, کہ غرور انتہائی مکار, دھوکے باز, دغا باز, فریبی, چال باز, یہ شیطان تم کو دھوکے میں نہ ڈال دے, یہ تمہارے دو دشمن ہیں. اور اس دشمن سے اگر غفلت میں پڑ گئے, اپنے نفس کے دشمن سے غفلت میں پڑ گئے, تو یاد رکھو تباہی تباہی ہے, خسرت دنیا والآخرت, دنیا بھی جائے گی آخرت بھی جائے گی. جیسا کہ ایک چرواہا ایک لکڑہارا جنگل گیا, جنگل میں جانے کے بعد لکڑیاں کاٹی, شدید سردی تھی, لکڑیاں کاٹ کر گٹھڑیاں بنا کر لے کے آیا, لانے کے بعد اپنے گھر میں رکھا, تو کیا دیکھتا ہے کہ ایک سانپ سردی سے اکڑا ہوا لکڑی کے ساتھ رکھا ہوا ہے. تو اس نے یہ سوچا کہ یہ سانپ تو تھک گیا ہے, سردی سے ٹھٹھر گیا ہے, اس سے غفلت بڑھتی.
तो जब घर में आया और आतिशदान की गर्मी महसूस हुई तो वो बंदा सो रहा था, वो सांप उठा और उठने के बाद उस बंदे को डस लिया और वो लकड़हारा मर गया। तो बुजुर्ग फरमाए लगे, इंसान का नफ्स कभी कभी इस तरह सर्दी से ठिठर कर पड़ जाता है और इंसान गफलत में चला जाता है, और जैसे ही इसको गुनाहों की आलाइश की गर्मी लगती है, हालात के कबाड़पन उसको मुयस्सर आता है, तो वो इंसान को डस लेता है, उसकी दुनिया भी जाती है आखिरत भी जाती है। तो अल्लाह रब्बुल आलमीन इरशाद फरमा रहे हैं, फला तगुर्रन्नकुम अल हयातुद दुनिया वला यगुर्रन्नकुम बिल्लाहिल गुरूर। देखो दुनियावी जिंदगी तुम्हें धोखे में न डाल दे, इसकी रानाइयां और इसकी चालबाजियां, इसकी मक्कारियां, इसकी हरकत सकनात पर निगाह रखो। ये समझ लो कि रियाजतें करने के बावजूद ये नफ्स मरता नहीं है, नफ्स सर्दी से ठिठर के खामोश होकर चुपके से बैठ जाता है, लेकिन याद रखो ये कभी भी गाफिल नहीं होता, अपनी हरकत से बाज नहीं आता, तुमको ठिकाने पहुंचाएगा। आज अगर हम दुनिया में देखें तो समझदार से समझदार आदमी धोखे में पड़े हुए, कहने को निजाम चला रहे हैं, कहने को नकलो हरकत पर निगाह रखी हुई है, कहने को हसास आलात से खबरें ले रहे हैं, लेकिन दो गज जमीन के नीचे क्या होने वाला है उससे गाफिल है। जुल्म की इंतहा, शरारत की इंतहा, मासियत की इंतहा, नाफरमानी की इंतहा, अल्लाह से ऐलानिया जंग कि अल्लाह रब्बुल आलमीन फरमा रहे हैं कि सूद को छोड़ दो, अगर सूद को नहीं छोड़ोगे तो फ़अज़नु बिहर्ब मिन अल्लाह व रसूली, अल्लाह और उसके रसूल से ऐलान जंग, खुल्लम खुल्ला जंग कर रहे हैं, लेकिन गाफिल है, धोखे में पड़े गए। और एक तरफ दीन से दूरी, उसने मजीद तबाही का इंतजाम कर दिया कि एक आदमी लंगड़ा हो और उसकी आंखें भी ना हो तो उससे ज्यादा बदकिस्मत कौन होगा। एक आदमी सरकशी में भी हो और ईमानी नूर भी ना हो, दूसरी तरफ दीन के सिलसिले में यह तसव्वुर समझा जाता है कि अगर दीन को अपना लिया जाएगा तो दुनिया छोड़नी पड़ेगी। सही दीन की समझ नहीं होने की वजह से ईसाई मजहब की कुछ चीजें ले ली, कुछ हिंदू मजहब की चीजें ले ली, कुछ ब्राह्मणों की आदतें ले ली, कुछ जो है हरिजन की आदतें ले ली, कुछ आतिश परस्तों की आदतें ले ली, एक चूचू का मुरब्बा बनाकर दीन बना लिया। बुजुर्गी ये बन गई कि बुजुर्ग वो है कि जो दिन भर में कुछ ना खाए, और बाकायदा बाई से फजीलत बयान किया जा रहा है कि सारा लंगर लगा हुआ है, हजरत ने सिर्फ उंगली से यूं चाटा और कहा बस अल्हम्दुलिल्लाह, पूरी रात सो नहीं रहे ये बुजुर्गी, कपड़े नहीं पहनते ये बुजुर्गी, बड़े बड़े नाखून रख लिए ये बुजुर्गी, बाल धो नहीं रहे बुजुर्गी, नहा नहीं रहे बुजुर्गी, लुंगी पहने हुए नंगे धुड़ंगे ये बुजुर्गी, और फिर बाज ऐसी बातें पेश करके लोगों को मुतासिर भी कर दिया जाता है कि कुरान करीम में देखो आता है कि यूं करो यूं करो, हदीस में आता है नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया दुनिया जीफा व तालिबुहा किलाब, दुनिया जो है मुर्दार के मानिंदे, इसके तलब करने वाले कुत्ते हैं। वमल हयातुद दुनिया इल्ला मताउल गुरूर, दुनियावी जिंदगी धोखे का घर है। हालांकि ये इफराद और तफरीद के दरमियान का जो रास्ता है वो हक है, ये तो कसल पसंदी की बातें, ये नामुरादी की बातें कि
अल्लाह रब्बुल आलमीन दुनिया में भेजें और दुनिया की नेमतें दें और बरतने से मना कर दें, ये अल्लाह के इंसाफ के खिलाफ है। अल्लाह रब्बुल आलमीन ने दुनिया को इस्तेमाल करने का तरीका भी बतलाया नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के जरिए से, और दुनिया में रहने का तरीका भी बतलाया, और दुनिया को किस तरीके से उससे मुंह मोड़ना है, उससे इन्हिराफ करना है, उसका तरीका भी बतलाया। तो एक तरफ तो दुनिया के अंदर इंतहाई दर्जे के अंदर पहुंचे हुए हैं, दूसरी तरफ दुनिया से इतनी बेजारी कि अमली जिंदगी से कदा ताल्लुक करना है, ना तिजारत में, ना ज़राअत में, ना सियासत में, ना किसी और मामले के अंदर, हर चीज से किनारा कशी इख्तियार कर देना। وَرَهْبَانِيَّةً ابْتَدَعُوهَا مَا كَتَبْنَاهَا عَلَيْهِمْ إِلَّا ابْتِغَاءَ رِضْوَانِ اللَّهِ فَمَا رَعَوْهَا حَقَّ رِعَايَتِهَا। ये रहबानियत, और ये रहबानियत इंसान की अपनी पैदा करदा है, और इंसान उसकी रियायत भी नहीं रख सका। इस दुनिया के अंदर रहना है और इस दुनिया के अंदर मेयार जिंदगी हुजूर अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की, सहाबा इकराम रिज़वानल्लाह अजमाइन की, अइमतुल मुज्तहिदीन की, असल नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम है, और जिस जिसने उस परताव से इस्तेफादा किया वो मेयार हक बन गए, और इस परताव से हटकर जिसने रास्ता इख्तियार किया वो मेयार बातिल है, मेयार हक नहीं। हिंदुआना रसूमात अपना लेना और इसको आखिरत का जरिया बनाना, कामयाबी का जरिया बनाना, यानी मासूम मासूम बच्चों के जहनों के अंदर इस तरह के ख्यालात कि फला जगह पर बना हुआ हाथ मिल रहा है, हाथ में तकलीफ हो ताजिए में रख दी जाए तो वो हाथ साल भर उसको कोई तकलीफ नहीं होगी, पांव में तकलीफ है तो पांव लेके रख दी जाए तो काम बन जाएगा, पंजे का मसला है तो पंजा रख दिया जाए, औरत का मसला है औरत के सिलसिले में वहां पर जाके मन्नत मांग ली जाए, अल्लाह अकबर, शिर्क और बिदआत के अंदर क्या फर्क रह गया। मेरे अजीज दोस्तों भाइयों, असल हकीकत जो मुज्तहिदीन ने बयान फरमा दी, सहाबा ने बयान फरमा दी, उसके अलावा बाकी जितनी बातें हैं वो पेट की, पेट के चक्कर हैं सारे, धोखा और फ्रॉड। आप सोचिए जरा सा कि हिंदुओं के त्यौहार आते हैं, अगर आपका कभी हिंदुस्तान जाने के इत्तेफाक हो या ऐसे ममालिक में जहां हिंदुओं के मंदिर होते हैं उन इलाकों में आप तशरीफ ले जाइए, आपको नजर आएगा बाज़ाब्ता तौर पर इसी तरीके से सारे काम हो रहे हैं। बर्रसग़ीर में हिंदुओं के साथ रहते थे तो दीनदारी के सारे वो तसव्वुरात जो ईसाइयों के थे, यहूदियों के थे, मजूसियों के थे और दीगर लोगों के थे, वो मुस्लिम माशरे में हिस्सा कर रहे हैं। और इसकी निशानदेही जरूरी है क्योंकि एक जनरेशन खत्म हो रही है, दूसरी जनरेशन आई है और उसकी अकल के अंदर दीनी शऊर भी नहीं है, कुरान की तिलावत की इस्तेदाद भी नहीं है और कुरान से वाबस्तगी भी नहीं है। वो उलूम जो कि कभी दादी दादा से सीख ले जाते थे, आज वो उलूम अपने दर्जगाहों से नहीं सीखे जा रहे। तो अगर इसके ऊपर सही गौर खौस नहीं किया गया, सही रहनुमाई नहीं की गई, तो खतरा यह है कि एक ब्राह्मण, एक हरिजन और एक जो है दलित, इनसे मुशाबहत वाले मुसलमानों के तबके हो जाएंगे और उन्हीं रसूमात को दीन का हिस्सा समझा जाने लगेगा। अब आप देखिए कि मोहम्मद रबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को जिस रुख से देखिए वो आपको पूरे नजर आएंगे, कामिल नजर आएंगे। मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम बहैसियत कायद देखिए, मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम बहैसियत शोहर देखिए, मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम बहैसियत वालिद देखिए, मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम बहैसियत हुक्मरान देखिए, मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम बहैसियत जनरल देखिए, मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम बहैसियत उस्ताद देखिए, मोहम्मद रबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम बहैसियत मुअल्लिम देखिए, मोहम्मद रबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम बहैसियत मुरब्बी देखिए, मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम बहैसियत मुशफिक
قائد دیکھیے ہر رخ سے محمد نبی صلی اللہ علیہ وسلم مکمل نظر آتے، اور محمد نبی صلی اللہ علیہ وسلم کہ آپ مقام دیکھیے، ایک طرف بلندی کی انتہاؤں پہ ہیں کہ معراج پہ تشریف لے جا رہے ہیں جہاں جبریل امین تشریف نہیں لے جا سکتے، اور دوسری طرف حضرات حسنین کو اپنی پڈی پہ بٹھا کے گھڑ سواری کروا رہے ہیں. حضرت عمر خطاب رضی اللہ تعالیٰ دیکھ کے فرماتے ہیں کہ کیا بہترین سواری ہے، تو فرماتے ہیں کہ دیکھو سوار بھی کتنے بہترین. محمد نبی صلی اللہ علیہ وسلم کو دیکھیے تو گھر کے اندر اپنی اہلیہ کے کام کاج کے اندر ہاتھ بٹھا رہے ہیں، اپنے کپڑوں کو سی رہے ہیں، اور دوسری طرف حضرت عائشہ صدیقہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ فرماتی ہے کہ اذان ہوتی ہے تو لگتا ہے کہ وہ ہم کو پہچانتے ہی نہیں. یہ ہے توازن، مخلوق اور خالق کا توازن. جب مخلوق کا معاملہ آیا تو لگتا ہی نہیں کہ وہ پیغمبر ہیں جو معراج پہ گئے، جو ختم نبوت کا تاج جن کے سر پہ رکھا گیا، اور جب اذان ہوئی تو لگتا ہی نہیں کہ یہ کبھی شوہر بھی تھے، گھر کے فرد بھی تھے. اور اگر بیدار کارزار میں کھڑے ہوتے ہیں تو لگتا ہے کہ ان سے بڑا ذہین، ان سے بڑا فہیم، ان سے بڑا جنگی میدان کے مارکے کو سمجھنے والا کوئی قائد نہیں. آپ صلی اللہ علیہ وسلم کی جتنے غزوات ہیں ان غزوات کے اندر اسٹریٹجی اگر دیکھیے تو اس سے بڑی اسٹریٹجی کوئی بنا نہیں سکتا تھا. غزوے بدر کا مارکہ دیکھیے، غزوے احد کا مارکہ دیکھیے، اور پھر اس کے بعد محمد صلی اللہ علیہ وسلم کے خدشات کی بنیاد کے اوپر وہ جبل الرماد کا واقعہ دیکھیے، اور اس واقعے کی بنیاد پر دشمن کو جو فائدہ پہنچ رہا ہے اس کو دیکھیے، دور اندیشی دیکھیے اور احکامات دیکھیے، غزوے سکندر کی اسٹریٹجی دیکھیے، مشورے کا اسلوب دیکھیے، غزوے حنین کو دیکھیے، غزوے اوطاس کو دیکھیے، آپ کو محمد صلی اللہ علیہ وسلم کامل ایک جنرل نظر آتا. اور مدینہ طیبہ کے اندر جب بیٹھ کر نظام حکمرانی چلا رہے ہیں، نظام سیاست چلا رہے ہیں، تو ان کو دیکھیے تو لگتا ہے کہ ان سے بڑا سیاستدان کوئی نہیں، ان سے بڑا ملکی حالات اور بین الاقوامی حالات سے باخبر شخصیت کوئی نہیں. اور پھر عفو درگزر کا معاملہ آتا ہے تو محمد نبی صلی اللہ علیہ وسلم کے عفو درگزر کی انتہا دیکھیے کہ جو ان کے اوپر کچرے پھینک رہے ہیں، جو ان کے اوپر بے حرمتی کر رہے ہیں، وہ عورت اگر بیمار ہو جائے تازیت تیمارداری کرنے جا رہے ہیں. یہ ہے اعتدال، یہ حسن نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کی زندگی کا. اور نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم اس حقیقت کو سمجھ گئے تھے کہ اللہ رب العالمین نے جو فرمایا ہے کہ انما اللہ حق فلا تغرنکم الحیات الدنیا ولا یغرنکم باللہ الغرور، اور صحابہ اکرام رضوان اللہ علیہم اس حقیقت کو سمجھتے تھے، وہ کبھی بے خبر نہیں رہے. اور محمد نبی صلی اللہ علیہ وسلم کو دیکھیے کہ اگر کسی سفیر کا انتخاب کر رہے ہیں تو سفیر کے انتخاب کے اندر اس کی وضاحت کو بھی دیکھ رہے ہیں، اور اس کے کردار گفتار کو بھی دیکھ رہے ہیں، اس کے گفتگو کے انداز کو بھی دیکھ رہے ہیں، اس کے چہرے کی ساخت کو بھی دیکھ رہے ہیں. کہ حضرت دحیہ کلبی رضی اللہ تعالیٰ عنہ انتہائی حسین اور جمیل صحابی، اور ان کے حسن کا یہ عالم تھا کہ جبریل امین ان کی شکل میں وحی لے کے آتے تھے، ان کو سفیر بنا کے بھیج رہے ہیں. محمد صلی اللہ علیہ وسلم کی زندگی کو دیکھیے تو اسلامیات کے اندر صرف اذا جاء نصر اللہ اور سورہ اخلاص پڑھا دینے سے اسلام کی تصویر واضح نہیں ہوتی. اور پھر اس کے بعد محمد صلی اللہ علیہ وسلم کو دیکھیے کہ صحابہ تیار کر رہے ہیں. حضرت عمر خطاب رضی اللہ تعالیٰ عنہ ایک موقع کے اوپر مال غنیمت آ رہا ہے، مال غنیمت اتنا تھا اتنا تھا اتنا تھا کہ حضرت عمر خطاب رضی اللہ تعالیٰ اس کے پیچھے چھپ گئے. اب یہاں پر ہم جیسا کوئی غیر معتدل صوفی ہوتا تو ہم کہتے اے اللہ اس مال کے اوپر ہم لعنت بھیجتے ہیں، اس کے اوپر پھٹکار بھیجتے ہیں، اور ہٹاؤ اس کو، ہٹاؤ ہمارے سامنے سے ہٹاؤ چاہے دل میں بھرا ہوا. حضرت عمر خطاب رضی اللہ تعالیٰ فرما رہے ہیں کہ اے اللہ مال کی محبت آپ نے دل میں دی، میں یہ نہیں کہتا کہ اے اللہ
इसकी मोहब्बत हमारे दिल से निकाल दीजिए, इसकी हमको ज़रूरत नहीं। लेकिन मैं ए अल्लाह आपसे दरख्वास्त करता हूँ कि इसको हमारे लिए आखिरत का जीना बना दीजिए। ये है एतदाल। मरहूम रहमतुल्लाह अलैह ने इस मसले को एक नए अंदाज से, नए पैराए से समझाया। मरहूम रहमतुल्लाह अलैह फरमाने लगे कि देखो, समंदर के अंदर, दरिया के अंदर किश्ती हो तो इस किश्ती के चलने के लिए पानी चाहिए, वरना ये किश्ती चलेगी नहीं। अब ये पानी उसके नीचे हो, इसके दाएं हो, बाएं हो, सामने हो, पीछे हो, ये किश्ती रवा दवा रहेगी अपनी मंजिल की तरफ। लेकिन ये किश्ती के अंदर पानी आ गया, किश्ती के अंदर दाखिल हो गया तो किश्ती को गरकाब कर दे। तो कहने के मोमिन की जिंदगी बस ऐसे ही है कि दुनिया इसके दाएं बाएं आगे पीछे हो, लेकिन जब तक इसके दिल में नहीं आती उस वक्त तक ये उसकी आखिरत की सीढ़ी है। जैसे ही इसके दिल में आ गई उसकी आखिरत की सीढ़ी नहीं, गरकाब कर देगी। खसरत दुनिया वाला आखिरत, दुनिया भी जाएगी आखिरत भी जाएगी। आज ये तमाम चीजें जिनका ताल्लुक दिल से था वो जबानों पे आ गए। अरे दुनिया से नफरत है हमको, अरे दुनिया फिटकारी है, लेकिन दिल के अंदर इतनी दुनिया बसी हुई। यही वजह है कि अल्लाह रब्बुल आलमीन ने कारून को कुछ नसीहतें फरमाई। कारून कहा करता था इन्नमा उतीतु लइल्म, ये जो कुछ भी मिला है ये मेरे टैलेंट की वजह से मिला है, मैं बड़ा जहीन हूं, मैं बड़ा माहिर फन हूं। जैसे आज सरमायादार निजाम अपनी तबाही के दहाने पे पहुंच चुका है और ये मौका है कि इस मौके के ऊपर इस्लाम की हकानियत बयान की जाए। तमाम निजाम फ्लॉप हो चुके हैं और दुनिया ने सारे निजामों का तजुर्बा कर लिया है। दुनिया अपनी तबाही की, जो इंसानी निजामों की बुनियाद पर मुरतब की गई थी तबाही निजाम बनाए गए थे, वो अपनी तबीयी मौत मर रहा है। ये मौका है कि इस मौके पर हर वो शख्स जो सी फहम है, हर वो शख्स जिसके अंदर दीन की समझ है, वो कोने कोने पे खड़े होकर इस्लाम की हक्कानियत बयान करें और इस्लाम के उस तवाजुन को बयान करे जो माशरती जिंदगी का तवाजुन है, जो अखलाकी जिंदगी का तवाजुन है, जो मामलात का तवाजुन है, जो माशरत का तवाजुन है, जो इबादात का तवाजुन है, जो अखलाक का तवाजुन है, जो अकायद का तवाजुन है, उसको बयान करे और दिल की गहराई के अंदर उसको बसाए और छोटे से लेके बड़े तक हर एक तक ये बात पहुंचाए कि देखो अब मौका है कि तुम इस्लाम को अपने से वाबस्ता कर लो, तुम इस्लाम से वाबस्ता हो जाओ। तो याद रखो उस बुलंदियों को छुओगे जिस बुलंदियों को छूने की तमन्ना हर इंसान करता है। फिर तुम्हारी जबान से बोला जाएगा, तुम्हारी आंख से देखा जाएगा, तुम्हारे कलम से लिखा जाएगा, तुम्हारे दिमाग से सोचा जाएगा, तुम्हारे कदम पर कदम रखना बाइस फख्र समझा जाएगा। हजार साल की तारीख मौजूद है, इस पे गवाह शाहिद अदल है। उंदुलुस की तारीख उठा के देखिए, बगदाद की तारीख उठा के देखिए और सल्तनत उस्मानी की तारीख उठा के देखिए, वो शहपारे जो इस्लामी सल्तनतों के अंदर वजूद में आए थे उन शहपारों को खोल के देखिए। यह है हुसैनी पैगाम, यह है करबला का पैगाम। या अय्युहन नास इन्न वादल्लाह हक, के लोगो अल्लाह का वादा सच्चा है। हज़रत सैयदना हुसैन रज़ी अल्लाह तआला ने इस हकीकत को समझा था। फला तगुर्रन्नकुम अल-हयातु दुनिया वला यगुर्रन्नकुम बिल्लाहि अल-गुरूर, कि दुनियावी जिंदगी तुम्हें धोखे में न डाल दे। वला यगुर्रन्नकुम बिल्लाहि अल-गुरूर, और धोखेबाज मक्कार तुमको धोखे में न डाल दे। यही वजह है जो धोखे में गए निशाने इबरत बन गए। तो मैं अर्ज कर रहा था कि अल्लाह रब्बुल आलमीन ने कारून को नसीहत फरमाई। आज के जमाने के अंदर यह नसीहत इस्लामी निजाम के अंदर बड़ी अहमियत रखती है।
सरमायादार निज़ाम इश्तराकी निज़ाम के मुकाबले में ये आयत सुनहरी हरूफ से लिखने के काबिल है। मैं सिर्फ इसकी चंद नुकात बयान करूंगा और गुफ्तगू ख़त्म कर दूंगा। इसकी बहुत तफसील है, इस फन के जो लोग हैं उनकी किताबें मौजूद हैं, उसका मुताला कीजिए ताकि अंदाज़ा हो कि इस्लाम ने ज़िंदगी का कौन सा शोबा है जिसकी तरफ रहनुमाई नहीं की। एक तरफ फरमाते हैं वब्तगी फीमा आताकल्लाहु दारल आखिरा, कि जो कुछ अल्लाह ने तुमको दिया है, ये जो तुम कहते हो कि इन्नमा उतीतु अला इल्म, कि मेरे हुनर से मिला है, तो अगर इस हकीकत को पहचानना है तो जाओ दुनिया के अंदर चक्कर लगाओ, बड़े बड़े हुनरमंद जूतियां चटखाते फिर रहे हैं और अंगूठा छाप के तहत बड़े बड़े हुनरमंद मुलाजमत करना फख्र समझ रहे हैं। यह अल्लाह की देन है। तो अल्लाह ने जो तुमको दिया है इसको आखिरत का जीना बना दो। यही वजह है कि एक जमाना ऐसा गुजरा है मुसलमानों पे कि एक एक फर्द कई कई मदारिस की सरपरस्ती करता था, कई कई यतीमों की सरपरस्ती करता था, कई कई बेवाओं की सरपरस्ती करता था, कई कई रिफाही इदारे चलाता था, और वो पैसा जो किसी के काम नहीं आ रहा, नस्ल दर नस्ल जिससे इस्लाम को के साजिशियों को तकवीयत मिल रही है, उस पैसे से इंडस्ट्रीज लगाई जा सकती थी, उस पैसे से मुल्क को कौम की तरक्की के लिए काम किए जा सकते थे, जो पैसा सड़ रहा है, जो एक नस्ल के काम नहीं आया, दूसरे नस्ल के काम नहीं आया, तीसरी नस्ल के काम नहीं आया, दुनिया ने मुशाहिदा किया, तूनिस के अंदर मुशाहिदा किया, इराक के अंदर मुशाहिदा किया, मिस्र के अंदर मुशाहिदा किया, और बार बार मुशाहिदा करते चले आ रहे हैं कि कौम से नोचा हुआ पैसा, कौम के खून को सींच कर जो पैसा जमा किया गया, वो पैसा देख तो सकते थे इस्तेमाल नहीं कर सकते थे, और जलील खौर हो गए, ना दुनिया के काम आया ना आखिरत के काम आया, दो रोटी से ज्यादा नहीं खा सकते। और कितने बदनसीब ऐसे हैं जिनको एक लुकमा खाने को तौफीक नहीं मिलती, मैदा ताकत नहीं रखता। असबाब राहत और चीज है, राहत और चीज है, राहत अल्लाह देता है। असबाब राहत वालों को देखिए कि असबाब तायुस सारे मौजूद हैं, स्लीपिंग डोसेस के बगैर नींद नहीं आ रही, और एक भोला भाला इंसान रोज तोड़ रहा है, प्यास से रोटी खाकर दरख के नीचे सो रहा है और गट अच्छी तरीके से नींद ले रहा है। राहत कहां है, असबाब राहत में या राहत में? तो अल्लाह रब्बुल आलमीन इरशाद फरमा रहे हैं कि वब्तगी फीमा आताकल्लाहु दारल आखिरा, ए लोगो, खासतौर से कारून को खिताब है कि ए कारून, तुमको अल्लाह ने जो दिया है इस अल्लाह की दीवी दौलत को तुम अपनी आखिरत का जरिया बना लो, आखिरत की सीढ़ी बना लो। अब भी वक्त, अब भी वक्त है। दुनिया में महल्लात का शौक है, दुनिया में तरक्कियों का शौक है, तो चलो तुम आखिरत की तरक्की भी ले लो, तुम उन खुशकिस्मतों में बन जाओ कि तुम उस दौलत को अपनी आखिरत का जरिया बना दो। जब अल्लाह की राह में खर्च करोगे, अल्लाह के दीन की सरबुलंदी के लिए खर्च करोगे, मिल्लत के तरक्की के लिए खर्च करोगे, इस्लाम के लिए खर्च करोगे, ये तुम्हारी आखिरत की सीढ़ी बन जाएगी। और फिर साथ साथ तवाजुन देखिए, एतदाल देखिए कि साथ साथ यहां पर ये कह दिया, सारा खर्च करके कल्लाश होके ना बैठ जाना, वला तंसा नसीबक मिन दुनिया, दुनिया के बरतने के लिए अपने हिस्से को ना भूलना। तवाजुन देखिए, एक तरफ पहला रुख दिया कि तुम्हें जो मिला है अल्लाह की तरफ से मिला है और इसका मकसद यह है कि तुम आखिरत की सीढ़ी बनाओ, इसको आखिरत का जरिया बनाओ, और दूसरी तरफ कह दिया कि तुम्हें दुनिया में रहना है तो जिस तरीके से मरहूम रहमतुल्लाह ने फरमाया, जैसे किश्ती चल रही है और उसके दाएं बाएं आगे पीछे पानी है तो ये किश्ती मंजिल तक पहुंच जाएगी, लेकिन पानी उसके अंदर दाखिल होकर तो गरकाब हो जाएगी। तो मरहूम रहमतुल्लाह ले इसी से गालिबन इस्तदलाल करते हुए फरमाते हैं, वला तंसा नसीबक मिन दुनिया, कि तुम्हें अपनी दुनियावी मनफात के लिए अपने हिस्से को नहीं भूलना। और फिर तीसरा जुमला फरमाया, वह अहसिन
कमा अहसन अल्लाहु इलैक, अल्लाह ने तुम पर एहसान किया, तुम अल्लाह के बंदों पर एहसान करो। जैसा कि हदीस में आता है कि अल्लाह रब्बुल आलमीन बाज लोगों से सवाल करेंगे कि मैं आया था तुम्हारे घर पे, तुमने मेरा इकराम नहीं किया, तो बंदे कहेंगे परवरदिगार आलम आप तो गनी हैं, आप तो दाता हैं, आप पालनहार हैं, आपकी कैसे हम इकराम करते। तो अल्लाह फरमाएंगे कि मैं मेहमान की सूरत में तेरे घर आया था, तूने मेरा इकराम नहीं किया। अल खल्क अल्लाह, ये जो इंसान बेकरार है, बेचैन है, ये अल्लाह की आयाल है। इंसान अपने ऊपर तकलीफ बर्दाश्त करता है, अपने आयाल पे तकलीफ बर्दाश्त नहीं करता। अल्लाह की गैरत के खिलाफ है कि अल्लाह की मखलूक के खिलाफ जुल्म और ज्यादती की जाए और अल्लाह रब्बुल आलमीन नाराज ना हो। और फिर आखिरी जुमला अजीब गरीब फरमाया, वला तबगिल फसाद फिल अर्द, जमीन में इस पैसे के जरिए से फसाद मत फैलाते फिरना। जमीन में फसाद कैसे होता है? जब तवाजुन बाकी नहीं रहता, गरीब को गरीब का हक ना मिले, अमीर को वो चीजें जो उसको तहफ्फुज़ के लिए जरूरी है वो न मिले, नाजायज टैक्सेस लगाए जाएं, जुल्म और ज्यादती की जाए, अमन खत्म कर दिया जाए, पर्चियां मिलने लगे, डाके होने लगे, जान महफूज ना हो, माल महफूज ना हो, औलाद महफूज ना हो, घर महफूज ना हो, गाड़ी महफूज ना हो, तो ये जमीन के अंदर फसाद है। वला तबगिल फसाद फिल अर्द, जमीन में देखो फसाद मत फैला। तो मेरे अजीज दोस्तों भाइयों, ये चंद मुंतशिर मारूजात हैं लेकिन दर्द दिल है, इस पे गौर फरमाइए। और आप देखिए कि भाई वासिम मंजूर साहब एक नेक साले आदमी थे, उनने अल्लाह को याद रखा, अल्लाह के अहकामात को याद रखा, तो उनका जनाजा ऐसी शान से उठा कि उलमा, औलिया अल्लाह सब ने शिरकत की। बहुत से लोग जहाज के जरिए से पहुंचे और एक बहुत बड़े आलिम हजरत मौलाना मुफ्ती तकी उस्मानी साहब खास तौर से जनाजे में शिरकत करने के लिए सफर पे थे, तशरीफ लाए, फिर उनकी गाड़ी फंस गई तो 1.25 किलोमीटर 1.5 किलोमीटर पैदल तशरीफ लाए और जनाजे में शिरकत फरमाई। तो ये उलमा का जनाजे में शिरकत करना ये काबिले रश्क है कि इंसान की दुनिया तो गुजर जाती है लेकिन आखिरी सफर कैसे झूम से, कैसे धूम से हुआ। कितने लोगों ने सिफारिश की, 40 आदमी भी सिफारिश करते हैं तो अल्लाह की जात से उम्मीद है कि अल्लाह रब्बुल आलमीन उस मैयत की बख्शिश फरमा देते हैं। तो हजारों का मजमा जब सिफारिश कर रहा हो, अल्लाहुम्मा इग़फिर लि हय्यिना व मय्यितिना व शाहिदिना व गाइबिना व सगीरिना व कबीरिना व ज़करिना व उन्साना, तो उसकी बख्शिश अल्लाह नहीं फरमाएंगे, अल्लाह की रहमत से बईद। इसके बरखिलाफ एक रुख वो है कि मैयत को 15-15 दिन तक रखा जा रहा है कि पहले सल्तनत की उमूर तय हो जाए, उसके बाद फिर जनाजा हो, चंद अफराद खड़े होकर जनाजा पढ़ लें। दोनों मिसालें हमारे सामने हैं, हमको फैसला करना है कि हमको कौन सी मिसाल अपनानी है, अल्लाह के होकर जीना है या अल्लाह के बागी बनकर जीना है। और होगा वही जो अल्लाह चाहेगा। तो मेरे अजीज दोस्तों भाइयों, आज हम ये नियत करें कि हम अल्लाह रब्बुल आलमीन के अहकामात को जिंदगी के हर शोबे में पूरा करेंगे, चाहे उसका ताल्लुक अकायद से हो, चाहे उसका ताल्लुक इबादात से हो, चाहे उसका ताल्लुक माशरत से हो, चाहे उसका ताल्लुक मामलात से हो, चाहे उसका ताल्लुक अखलाक से हो। और याद रखिए, इस्लाम कोई बेसर सावानी के आलम में नहीं है, इस्लाम के पास पूरा निज़ाम है। चाहे इस्लाम को ऐवान में ले जाइए, उसका निज़ाम मौजूद है, चाहे अदालत में ले जाइए, उसका निज़ाम मौजूद है, चाहे दर्जगाहों में ले जाइए, उसका निज़ाम मौजूद है, चाहे बाजारों में ले जाइए, उसका निज़ाम मौजूद है, चाहे चैम्बर ऑफ कॉमर्स में ले जाइए, उसका निज़ाम मौजूद है, चाहे बैनुल अक़वामी ताल्लुकात की बुनियाद पर देखिए, उसका निज़ाम मौजूद है, चाहे
मैदान जंग में देखिए उसका निज़ाम मौजूद है, चाहे मुल्कों के आपस में ताल्लुकात का मामला हो इसका निज़ाम मौजूद है, चाहे गैर मुस्लिम अकलियतों का मामला हो इसका निज़ाम मौजूद है, चाहे औरतों के हुकूक का मामला हो, इस्लाम ने जो हुकूक दिए दुनिया की कोई तारीख वो हक दे नहीं सकती, आज भी वो हक नहीं दे सकती। और अगर अभी भी आंख नहीं खुली तो मैं डरते हुए ये बात कह रहा हूं कि कहीं ऐसा ना हो कि औरतों की इस्मतें तारा तारा हो रही हो और हम इसको फैशन समझ रहे हैं, ऐसा ना हो कि औरतें सरकश हो गई हो और औरत जिनसी ख्वाहिश के लिए तो मुयस्सर हो लेकिन मां के रूप में मुयस्सर ना हो, बेटी के रूप में मुयस्सर ना हो, बीवी के रूप में मुयस्सर ना हो, जो दर्द दिल की दवा हो, जो शफकत का हाथ रखती, जिसके अंदर ममता। इस वक्त वो कुछ हो रहा है कि अगर अब भी हम होश में ना आए तो फिर मरसिया पढ़ने से कुछ नहीं होगा। करबला का वाकया हो गया, अब मरसिया पढ़ने से नहीं होगा, उस करबला के पैगाम को समझना होगा। अल्लाह रब्बुल आलमीन हमको अपने दीन की कदर करने की तौफीक अता